मौसम विभाग ने यूपी के कई जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई है। कौन कौन से यह जिले हैं और कब तक बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है, पूरी जानकारी के लिए हम सीधे फोन लाइन से जुड़ते हैं आई इंडिया के संवाददाता विपिन राजवंशी के पास। तो विपिन, बताइए कि मौसम विभाग ने जो है कब से कब तक बारिश की संभावना जताई है। देखिए प्रियांशु जी, आपको बता दें यूपी के 32 जिलों में आज यानी बुधवार को भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। सुबह से ही कुछ जगहों पर रुक रुक कर बरसात हुई है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक यूपी के अधिकांश शहरों में बारिश का यह सिलसिला 25 सितंबर तक जारी रहेगा। 24 घंटे में लखनऊ, आगरा और अलीगढ़ में औसतन 3.7 मिमी बरसात हुई है। मौसम विभाग ने पहले ही दावा किया था कि 21 सितंबर को एक बार फिर से मौसम पूरी तरीके से करवट लेगा। जी, तो मौसम विभाग ने पहले ही साफ कर दिया था कि 21 सितंबर से 25 सितंबर तक भारी बारिश होने की संभावना है। इसी के चलते आज लखनऊ, वाराणसी सहित कई जिलों में बारिश भी हुई है। तो विपिन, बताइए कि कौन कौन से वो जिले हैं जहां पर भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। जी, आपको बता दें प्रियांशु, मौसम विभाग ने प्रदेश के 32 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी करते हुए आपको बता दें जिले जो हैं उनमें से सीतापुर, लखीमपुर, बिजनौर, लखनऊ, आगरा, बदायूं, रामपुर, फर्रुखाबाद, शाहजहांपुर, हरदोई, पीलीभीत, बहराइच, बाराबंकी, गोंडा, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीरनगर, कुशीनगर, महाराजगंज, कानपुर, उन्नाव, रायबरेली, अमेठी, प्रतापगढ़, जौनपुर, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, गोरखपुर, मऊ, चंदौली, वाराणसी हैं। इन जिलों में गरज चमक के साथ पानी बरस सकता है। साथ ही तेज हवाओं के साथ बिजली भी कड़कने की संभावना है। इसको लेकर मौसम विभाग ने संभावना जताई है। आपको बता दें अलर्ट से किसानों के माथे पर एक बार फिर से चिंता की लकीरें खिंच गई हैं, क्योंकि अभी 3 दिन पूर्व हुई बारिश में जमकर तबाही हुई थी और किसानों का काफी नुकसान हुआ था। इसके अलावा सीतापुर की महमूदाबाद, लहरपुर व बिस्वा तहसील क्षेत्र के बाढ़ग्रस्त इलाके भी नदियों से और अधिक उफना सकते हैं। जी, तो यूपी के 32 जिलों में जो है मौसम विभाग ने भारी बारिश की आशंका जताई है और ये पूर्वानुमान था मौसम विभाग का कि 21 से 25 सितंबर तक यूपी के कई जिलों में तेज बारिश हो सकती है, बिजली कड़क सकती है, हवाएं भी चल सकती है। तो उसमें सीतापुर जिला भी शामिल है। आपको बता दें कि अभी हाल ही 3 दिन पहले जो बारिश हुई थी उसमें सीतापुर के किसानों का भारी नुकसान हुआ था, उनकी फसलें बर्बाद हुई थी, घर ढहे थे और टीन से दबकर एक व्यक्ति की मौत भी हुई थी। साथ ही साथ सबसे अधिक खतरा जो बाढ़ग्रस्त इलाके के गांव हैं उन पर है, क्योंकि नदियां उफना रही हैं और 21 से 25 तक अगर तेज बारिश हुई तो स्थिति भयावह भी हो सकती है। तो मौसम विभाग ने जो बारिश का अलर्ट जारी किया है उससे किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें जरूर खिंच गई हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए आई इंडिया।